दोस्तों, रेल की पटरी के किनारे लगे हुए बिजली के ये खंभे ये सिर्फ बिजली के लिए यूज़ नहीं किया जाते बल्कि इनको जीपीएस की तरह भी यूज़ किया जाता है। कैसे किया जाता है चलिए बताता हूँ। अगर आप ट्रेन में यात्रा कर रहे हैं और आपका कोई कीमती सामान मोबाइल, पर्स, बैग आदि ट्रेन से नीचे गिर जाता है तो आप सिर्फ खंभे का ये नंबर याद कर लीजिए और ट्रेन में जो स्टाफ होता है रेलवे का उसको बता दीजिए, या अगले स्टेशन पर अगर ट्रेन रुकती है तो वहाँ पर स्टाफ को बता दीजिए कि इस खंभे के पास मेरा सामान गिर गया है। तो चांस रहते हैं बहुत कि आपका जो सामान है वो मिल जाए।